पापा करवा क्या रहे हो? अरे तेरी मम्मी के रिश्तेदार आने वाले हैं ना। हाँ मेरे रिश्तेदार आ रहे हैं इसीलिए तो प्रॉब्लम है ना। 10 काम पड़े हैं। अरे तुम भी ना अपनी बात। देख टिटू, जहाँ पे एसी कूलिंग ज्यादा है ना, वहाँ पे तेरे यूएस वाली पिंकी मौसी और उनकी फैमिली बैठेगी। वो गर्मी से यूज टू नहीं है ना। पर पापा एसी की कूलिंग जहाँ कम है वहाँ पे तेरे कोटा वाले पोपली मामा और उनकी फैमिली बैठेगी। वो गर्मी की ज्यादा यूज टू है। और हम कहाँ बैठेंगे? इधर थोड़ी गर्मी लगेगी, एडजस्ट कर लेंगे। हम क्यों एडजस्ट करेंगे? एसी करेगा ना। ये एडजस्ट भी करता है। वोल्टास का नया एडजस्टेबल इन्वर्टर एसी। कम लोग तो 1 टन, ज्यादा लोग तो 1.5 टन। सेविंग्स टन टना टन। चल ये सोफा उठा के वापस वहां रखते हैं।